तो दोस्तों आज हम करने वाले हैं निशु भाई के स्वराज 855 और जॉन डियर ट्रैक्टर के बीच महामुकाबला। तो चलो देखते हैं इस मुकाबले में कौन सा ट्रैक्टर जीतेगा। जो भी ट्रैक्टर इस कीचड़ वाले गड्ढे को पार करेगा वो ट्रैक्टर इस मुकाबले को जीत जाएगा। तो सबसे पहले स्वराज ट्रैक्टर इस गड्ढे को पार करने के लिए जाता है। तो स्वराज ट्रैक्टर को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक करें और जॉन डियर ट्रैक्टर को पसंद करने वाले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते हैं आज किसके फैंस ज्यादा है। तो भाई लोगों, आखिरकार स्वराज ट्रैक्टर इस गड्ढे को पार नहीं कर पाता है। अब बारी है अपने जॉन डियर ट्रैक्टर की। तो दोस्तों जॉन डियर ट्रैक्टर अपनी पूरी पावर लगाता है और इस गड्ढे को बड़ी ही आसानी से पार कर लेता है और इस मुकाबले को जीत जाता है। तो दोस्तों अगर आप भी जॉन डियर ट्रैक्टर को पसंद करते हो तो कमेंट में